أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. عزیز طلبہ، ان آیتوں کی تلاوت کے بعد آئیے اب ہم ان میں آئے ہوئے الفاظ کے معانی جانتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اس کے ٹرانسلیشن کو بھی دیکھتے ہیں. تو آئیے شروع کرتے ہیں. فَأَعْرَضُوا فَأَرْسَلْنَا، فا حرف استناف و فا حرف للاستئناف و حرف عطف. اعرضوا، اعرض يعرض، اعراضا کے معنی ہوتے ہیں منہ موڑ لینا، اعراض کرنا. فاعرضوا، تو ان لوگوں نے اعراض کیا، یعنی قوم سبا کے لوگوں نے اعراض کیا. اللہ رب العالمین نے ان لوگوں پر اتنی نعمتیں عطا کی ہوئی تھیں، اس کے بعد پھر ان لوگوں نے اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا ناشکری کی اور اللہ رب العالمین سے اعراض کیا، منہ موڑا. اوکے، یس. فارسلنا علیہم، ارسل ارسل ارسال، فارسلنا، تو ہم نے بھیجا، علیہم ان لوگوں پر، فارسلنا علیہم، تو ہم نے ان لوگوں پر بھیجا سیل العرم. سیل کے معنی ہوتے ہیں سیلاب، سیلان کے معنی میں، السیل السیلان، الفیضان باڑھ، العرم سیل العرم، سیل کی اضافت کی گئی ہے عرم کی طرف، سیل العرم یعنی السیل الشدید، السیل الجارف، الذي يدمر كل شيء، الذي خرب السد ودمر الزروع، یعنی ایسی باڑھ جس باڑھ نے باندھ کو توڑ دیا، فصلیں خراب کر دیں اور باغات کو اجاڑ دیا. تو ہم اس باڑھ کو کیا کہتے ہیں؟ سیل العرم. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْن، اور ہم نے بدل دیا ان کے دو باغوں کو، دو ایسے باغ میں، ذواتی اکل خمط، جو کہ بدبودار، بدمزہ پھل والے تھے، واثل، اور جھاڑی والے تھے، یعنی اس باغ کے اندر ایسے ملفل تھے جو بدبودار تھے، جو کھانے کے لائق نہیں تھے، اور جھاڑیاں ہی جھاڑیاں تھیں. وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيل، اور چند بیر کے پیڑ بھی اس میں تھے. تو اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا ناشکری کرنے کا انجام یہ ہوا کہ ان کا جو باغ تھا، دو ان دو باغوں کو اللہ رب العالمین نے دو ایسے باغ میں چینج کر دیا
कि जिसमें ना तो कोई खाने का फल अच्छा था और ना ही लोग उस बाग से फ़ायदा उठा सकते थे। وَبَدَّلْنَاهُمْ بَدَّلَ يُبَدِّلُ تَبْدِيل के माने चेंज कर देना, एक्सचेंज करना, यानी एक लेकर के दूसरी चीज़ को दे देना, तो हम उसको क्या कहते हैं, بَدَّلَ يُبَدِّلُ تَبْدِيل। हम की ज़मीर जो है وَبَدَّلْنَاهُمْ यानी وَبَدَّلْنَا قَوْمَ سَبَئِينَ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتْ जम जन्नत के माने होते हैं बाग, जन्नतें बिजन्नतें हिम जब तस्निया की इजाफत की जाती है तो जो उसका नून होता है वो गिर जाता है। जन्नतें दवातें उकुलिन, दवात के माने होते हैं साहिबते, साहिबा यानी वाला, दू ये मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है और जो ज़ात होता है वो मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है। ओके, तो यहाँ पर क्या है, ज़ात की जो जमा है वो क्या है, ज़वात यानी साहिबत, साहिबत साहिबत उखलिन, और ज़ु की जो जमा है वो क्या है, ज़ऊ, ज़वात उकुलिन खम्त, उखल माने यहाँ पर फल के माने में है। ओके, उकुल यानी समरा, समरुन, खम्त, खम्त माने ऐसा फल जो अच्छा ना हो, जो बदबूदार हो, खम्त यानी करीहुल, समरुन करीहुल रेह और समरुन करीहुल रायहा, गैरु लदीदा यानी ऐसा फल जो बदमज़ा हो और बदबूदार हो, तो हम उसको क्या कहते हैं, खम्त। व असलिन, असल के माने होते हैं शजरतुन ला समरा फीहा, यानी कोई ऐसा पेड़ जिसमें कोई फल ना लगता हो, तो यहाँ पर आप इसको आप झाड़ी कह सकते हो, या कोई भी ऐसा पेड़ या पौधा जो फल ना दे, तो हम उसे क्या कहते हैं, असल। वशे इमिन सिदरिन कलील, और कुछ बैर के पेड़ भी थे उन बागात में जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चेंज किया। तो मतलब सिदरिन, सिदरुन के माने होते हैं बैर का पेड़, यानी शजरतुन फीहा शौका कसीर, फीहा अशवाकुन कसीरा, यानी कोई ऐसा पेड़ होता है जिसमें काफ़ी सारे कांटे होते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, बैर। कलील के माने होते हैं थोड़ा। तो आइए इस पूरी आयत के ट्रांसलेशन को अब देख लेते हैं। फ़अअरदू, तो उन लोगों ने एराज़ किया, फ़अरसलना, तो हमने भेज दिया, अलैहिम उन लोगों पर सैल अलारम, सख्त सैलाब को, वबदलनाहुम बिजन्नतेहिम, और हमने उनके दो बागों को चेंज कर दिया, ऐसे दो बाग में ज़वाते उकुल खम्त, जो बदबूदार बेमज़ा फल वाले थे, व असलिन और झाड़ियों वाले थे, व शेई मिन सिदरिन क़लील, और कुछ उसके अंदर बैर के पेड़ भी थे, यानी उन लोगों की नाशुक्री करने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके दो बागात को, जो कि अन यमीन व शिमाल थे, उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चेंज कर दिया, उसके बरक्स अल्लाह के नाशुक्री करने की वजह से। अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, अगर आप शुक्रिया अदा करोगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नेमतों में ज़्यादती देगा, और अगर उसकी नाफरमानी करोगे तो बेशक अल्लाह रब्बुल आलमीन का अज़ाब जो है बहुत ही सख्त है।
तो आइए आगे चलते हैं। ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور। ذلك यानी इसी तरीक़े से जैसे इनाहुम हमने उन लोगों को बदला दिया, बिमा कफरु उसके बदले में जो उन्होंने यानी कुफ्र किया हुआ था। वहल नुजाजी और क्या हम बदला देते हैं, इल्लल कफूर सिवाय नाशुक्रों को। तो क्या हम बदला देते हैं सिवाय नाशुक्रों को। तो यहाँ पर हल बिमाना ला है। वला नुजाजी इल्लल कफूर और हम सज़ा नहीं देते हैं, बदला नहीं देते हैं सिवाय नाशुक्रों को। तो यहाँ पर ذلك इसमें इशारा जज़ैनाहुम यजज़ी जज़ान के माने होते हैं बदला देना, बिमा कफ़रू उस चीज़ के बदले, बिमा यानी उस चीज़ के बदले, कफ़रू कफ़रा यकफ़रू कफ़रन व कुफ़रानन के माने होते हैं नाशुक्री करना। जाज़ा युजाज़ी मुजाज़ा के माने होते हैं बदला देना। अलकफ़ूर नाशुक्रा फ़ऊल के वज़न पे। और ये जो मतलब फ़ऊल का सेगा है ये मोनस के लिए भी इस्तेमाल होता है, मुज़क्कर के लिए भी और वाहिद और जमा के लिए भी, सब के लिए भी। तो आइए इस पूरी आयत के ट्रांसलेशन को फिर से देख लेते हैं। ذلك جزيناهم उसी तरीक़े से हमने उन लोगों को बदला दिया क्योंकि उन्होंने नाशुक्री की थी, और हम नहीं बदला देते हैं सिवाय नाशुक्रों को। यानी अगर कोई नाशुक्री करता है तो हम उसको ज़रूर सज़ा देते हैं और उसका हिसाब लेते हैं। तो आइए आगे चलते हैं। وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا قُرًى ظَاهِرَةً وَقَدَّرْنَا فِيهَا السَّيْرَ سَيْرُوا فِيهَا لَيَالِيَ وَأَيَّامًا آمِنِينَ। وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ और हमने बनाया उन लोगों के दरमियान और उन गांवों के दरमियान जिसमें हमने बरकत दी थी। तो यहाँ पर जो बैनहुम है उससे जो मुराद है वो कौम सबा की मतलब जो बस्तियाँ थीं वो मुराद हैं। अलकुरा अल्लती बारकना फ़ीहा से जो गांव मुराद हैं वो शाम की बस्तियाँ हैं। ओके। वजअलना बैनहुम और हमने बना दिया था उन लोगों के दरमियान, वबैन अल-क़ुरा और उन गांवों के दरमियान जिसमें हमने बरकत दी हुई थी, क़ुरन ज़ाहिरा ऐसे गांव जो एक दूसरे से मुत्तसिल थे, एक दूसरे को अच्छे से देखा जा सकता था। वक़द्दरना फ़ीहा सैर और हमने उनके अंदर चलने को बना दिया था आसान। सीरू फ़ीहा लयालिया व अय्यामन आमिनीन तो चलो उसके अंदर रातों में और दिनों में, आमिनीन यानी मामून हो करके, डर से मामून हो करके यानी बग़ैर खौफ के आप इस रास्ते पर चल सकते थे, क्योंकि मतलब जो गांव थी एक दूसरे गांव से मुत्तसिल थी, वहां पर आपको अच्छे से खाना मिल सकता था, आप आराम कर सकते थे, डाकुओं और चोरों का यानी खौफ नहीं था। इसीलिए वो क्या था, वो जो शाहराह था
यमन से लेकर के शाम तक काफ़ी मामून था, काफ़ी महफूज था और आरामदेह था। तो आइए इसके अल्फाज मानी को जान लेते हैं। अल-कुरा ये क़रियतुन की जमा है क्या? अल-कुरा बारकना फ़ीहा, बारक युबारिकु के माने होते हैं बरकत देना। ज़ाहिरतन के माने यहाँ पर होता है मुत्तसिलतन, यानी मतलब जुड़े हुए एक दूसरे से, यानी वो जो गांव थे एक दूसरे के पास थे, दूर नहीं थे। वक़द्दरना फ़ीह सैर, वक़द्दरना ऐ वजअलना फ़ीह सैर, सैर के माने होते हैं चलना। सारा यसीर सैरन के माने होते हैं चलना। तो यहाँ पर सैर यानी मतलब रवानगी या चलना, आना जाना या सफ़र। वक़द्दरना फ़ीह सैर, और हमने उनके अंदर चलने को आसान कर दिया था। सीरू तो चलो, यानी फ़कील लहुम सीरू, तो उन लोगों से कहा गया कि चलो तुम लोग उसमें, लयाली रातों को। तो सारा सीरू सैर, सीरू ये फ़िल अम्र का सीगा है। लयाली लैलतुन की जो जमा है वो क्या है? लयाली। व अय्यामन यौमन की जमा क्या है? अय्याम। आमिनीन यानी गैरु खाइफीन, गैरु खाइफीन मिन सरिका व मिन तअब। यानी आमिनीन यानी बिला खौफ के, बिला डर के, मामून हो करके, महफूज हो करके। तो आमिनीन ये जो है वो हाल वाक़े है फ़िले सीरू से। ओके, तो उम्मीद करता हूँ ये माना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक मरतबा और इसके ट्रांसलेशन को देख लेते हैं। वजअलना बैनहुम, और हमने बना दिया था उनके दरमियान और उन गांव के दरमियान जिसने जिसमें हमने बरकत अता की हुई थी, ऐसे गांव जो एक दूसरे से मिले हुए थे। वक़द्दरना फ़ीह सैर, और हमने उसके अंदर चलने को आसान बना दिया था। फ़कील लहुम ये महसूफ है, महसूफ मानेंगे हम, फिर इसका माना सही से हमें समझ में आएगा। फ़कील लहुम तो कहा गया था उन लोगों से कि चलो, फ़ीहा यानी इन गांवों से होकर के उस शाहराह से, लयाली रातों में, व अय्यामन और दिनों में, आमिनीन यानी बग़ैर खाइफ होकर के। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कौम सबा को इतनी सारी नेमतें अता की थीं, उसके बावजूद उन लोगों ने नाशुक्री की। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके दो खूबसूरत बागों को, उनके फ़सलों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तबाह व बर्बाद कर दिया और उन्हें उनके नाशुक्री का बदला भी दे दिया। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर और अपने नेमतों का ज़िक्र करता है ये कहते हुए कि हमने उनके दरमियान और कौम शाम के दरमियान एक ऐसे रास्ते को जन्म दिया था जहाँ पर गांव एक दूसरे से मिले हुए थे। उस रास्ते से लोग आराम से एक शहर से दूसरे शहर तक जा सकते थे, लेकिन फिर इन लोगों का मतलब क्या अंजाम होगा आने वाले आयतों में इंशाअल्लाह हम देखेंगे और जानेंगे और समझेंगे इंशाअल्लाह। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का ट्रांसलेशन आप लोगों को समझ में आया होगा इंशाअल्लाह। फिर मिलते हैं नेक्स्ट
वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।